बारिश का दिन ये है, अच्छा पानी आ रहा है, जैसे ही लगता था पानी का दिनों में समाप्त हो गया। हमने 15 महीने और खुदाई का वीडियो डाला, मस्त पानी आ रहा है, बहुत मज़ा आता है। आज का दिन आज का वीडियो तो ज़बरदस्त है। गंगा घाट की सफाई और ये हमारे मतलब ज़बरदस्त हमारे गाँव के तमाम व्यक्ति हम लोग मिलकर हुआ। दिनों में ज़बरदस्त पानी आया है।